जी सर, बताएं। एक अभी नाकाबंदी के दौरान यहाँ बाईपास पे एक शराब से भरा हुआ ट्रक पकड़ा है, जिसको लेके हम थाने पहुँचे और जिसकी गिनती की जा रही है। और ये शराब हरियाणा निर्मित है और अरुणाचल प्रदेश फॉर सेल इस पे लिखा हुआ है। और हम इस बारे में पता लगा रहे हैं कि इसका वास्तविक मालिक कौन है, किसने भेजा और कहाँ जाने वाली थी। आप हमारे नाल थानाधिकारी विक्रम सिंह जी। बताओ। आप जैसलमेर बाईपास पर नाकाबंदी कर रहे थे और नाकाबंदी के दौरान मुखबिर से इतला मिली। मेरे को इतला मिली कि इस मुखबिर ने बताया कि एक RJ14 नंबर का 10 का ट्रक शराब से भरा हुआ आ रहा है, गंगानगर की तरफ से फलोदी तरफ जा रहा है। मैंने CI साहब को सूचित किया और CI साहब और हमने ट्रक को पहले दूर से ही देख लिया, फिर उसको रोकने के सर कर रुकवा कर चेक किया तिरपाल उतार के, तो उसमें शराब भरी हुई थी और शराब की अभी गिनती जारी है। आपका क्या नाम? मेरा नाम सुभाष बाबल, कांस्टेबल। ठीक है, थैंक यू। एक गुना है क्या? एक गुना है।